वहीं तमिलनाडु और मध्य प्रदेश में कफ सिरप से हुई मासूम बच्चों की मौत ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया है। दर्दनाक घटना के बाद अब अलीगढ़ में भी ड्रग विभाग सख्त है। दीपक लोधी डीआई के नेतृत्व में जिले भर में कफ सिरप पर ताबड़तोड़ चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है ताकि किसी भी जहरीली या घटिया दवा से यहाँ के बच्चों की जान ना जाए। दीपक लोधी ने बताया है कि आयुक्त खाद्य सुरक्षा लखनऊ के आदेश पर यह विशेष अभियान शुरू किया गया। अब तक जिले से 21 सैंपल जांच के लिए जन औषधि प्रयोगशाला भेजे जा चुके हैं, जिनमें आज लिए गए 8 सैंपल भी शामिल है। उन्होंने साफ कहा कि अगर किसी भी स्तर पर लापरवाही पाई गई तो औषधि अधिनियम के तहत कड़ी कार्रवाई की जाएगी। ये मोमेंट जो है तमिलनाडु और जो मध्य प्रदेश में कफ सिरप पे जो दुखद मृत्यु हुई है बच्चों की, उसी के संबंध में आयुक्त महोदय द्वारा खाद्य सुरक्षा औषधि प्रशासन लखनऊ द्वारा जो है दिशा निर्देश जारी किए गए और उसी के अनुपालन में जो है आज का ये मूवमेंट चलाया गया, जिसमें कि पीडियाट्रिक कफ सिरप के जो सैंपल लिए गए और इन्हें जांच हेतु जन विश्लेषक प्रयोगशाला जो है भेजा जाएगा। और जहां पर भी कोई भी लापरवाही किसी भी स्तर पर जो है दवा दुकानदारों द्वारा या सप्लाई चेन में जो भी गड़बड़ी पाई जाएगी और संबंधित के विरुद्ध जो है कार्रवाई औषधि प्रसाधन सामग्री अधिनियम 1940 में निहित प्रावधानों के अंतर्गत की जाएगी।